सावधान उपकूल ओडिशा गभीर अवपात परिणत है लघुचाप उपकूल सह उत्तर 3 जिला सतर्क रुह 24 घंटे हेब प्रबल अति प्रबल वर्षा सतर्क करैला पाणीपाग विभाग आउ किछि समय मध्य लैंडफॉल नहीं सूचना रखिला विभाग गभीर अवपात एवं पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने नहीं सूचना रखिला विभाग यार प्रभाव जो सारा राज्य में लगी रही प्रबल वर्षा 3टी जिला को रेड वार्निंग 22 जिला को ऑरेंज और 5टी जिला को येलो वार्निंग देला विभाग बालेश्वर सह 4टी जिले थिले सतर्क हो रही था बोली जारी है परामर्श तेरे सृष्ट गभीर अवपात बालेश्वर ठारू केते दूर में रही एने पाणीपाग विभाग कौन नुआ रिपोर्ट जारी होगा सह लैंडफॉल समय क्यों सब जिला मानक अधिक प्रभाव पड़ो से नहीं भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र कौन नुआ रिपोर्ट जारी है जाना सह वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब कर शेयर करूँ और फेसबुक रे देखुले निश्चय कमेंट बॉक्स रे जणातु आपण मान अंचल वर्षा स्थिति कौन रही क्यों सब जिला मानक देखुं ए सहित फॉलो करने जमा भी भूलु नहीं तो भारतीय पाणीपाग विभाग IMD जारी सूचना अनुसार उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और उत्तर ओडिशा पश्चिम उपकूल संलग्न अंचल अवपात क्षेत्र आज गभीर अवपात परिणत होईछि एवं यह भीषण रूप नहीं पश्चिम बंग उत्तर ओडिशा उपकूल केन्द्रीभूत नहीं सूचना रखी पाणीपाग विभाग सृष्ट गभीर अवपात घंटा प्रति 3 किलोमीटर बेगर गति कर जहाँकि गत 6 घंटा धरी यही गति कर पाणीपाग केन्द्र सूचना देछि एवं यही गति उत्तर दिग को बहुत धीरे गति करुवा सह यह 21.4 डिग्री उत्तर अक्षांश एवं 88.1 डिग्री पूर्व द्राघिमा निकट में अवस्थित रही पश्चिमबंग सागरद्वीप ठारू प्राय 30 किलोमीटर दक्षिण में केन्द्रीभूत थिबा बेले पश्चिमबंग दीघा ठारू 70 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे केन्द्रीभूत रही डायमंड जहाँकि पश्चिमबंग हार्बर ठारू 90 किलोमीटर दक्षिण में केन्द्रीभूत थिबा नहीं सूचना देछि विभाग यासह पश्चिमबंग कैनिंग ठारू 110 किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पश्चिम दिगरे केन्द्रीभूत थिबा बेले ओडिशार बालेश्वर ठारू 120 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे अवस्थित रही आगामी किछि घंटा मध्य यह घनीभूत होबार संभावना रही पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी ओडिशा पश्चिम उपकूल मुहां हेबा नै सूचना देछि विभाग एवं परवर्ती किछि घंटा मध्य एही गभीर अवपातटी पुणी थरे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी ओडिशा पश्चिम विशेष करी बालेश्वर ठारू कानिंग मध्य स्थलभाग छुईबा नै सूचना देछि विभाग एनै पाणीपाग विभाग आसिला बड़ सूचना आज अपराह्न लैंडफॉल करिवार संभावना थिबा कुआ जाउथबा बेले यार प्रभाव रे राज्य रे लागि रही प्रबल अति प्रबल वर्षा उपकूल सह उत्तर में प्रबल अति प्रबल वर्षा सह घूर्णिझड़ देखा मिली बालेश्वर मयूरभंज केउझर सुंदरगढ़ केन्द्रापड़ा कटक जाजपुर जिलार प्राय अंचल में प्रबल अति प्रबल वर्षा सह पवन वेग वृद्धि पाई पाणीपाग विभाग कहूँ आगामी 24 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा मयूरभंज केउझर सुंदरगढ़ जिले में देखा मिल रेड वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र 60 किलोमीटर बेगर समस्त जिला मानक पवन बहिबा नहीं सूचना रखी विभाग और 200 मिलीमीटर उपर समस्त जिला मानक आज राति वर्षा परिमाण वृद्धि पाइबार संभावना थिबा कुआ जाउथबा बेले बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर जाजपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ ढेंकानाल अनुगुल जिले में समान स्थिति देखा मिल पारे तुहाकु तुहा लगाण वर्षा सांगकु 12 रु 20 सेंटीमीटर बा 200 मिलीमीटर मध्य वर्षार चेतावनी रखिछि विभाग एभली स्थिति आगामी 2 रु 3 घंटा बा आज राति तमाम देखा मिल पारे बोली संभावना थिबा कुआ जाउछि 60 किलोमीटर बेगर समस्त जिला मानकरे पवन वृद्धि पाइबार संभावना थिबा मध्य कुआ जाउछि एथिसह प्रबल अति प्रबल वर्षा को दृष्टि रखी कंधमाल कलाहांडी नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर सोनपुर बौद्ध बरगढ़ संबलपुर झारसुगुड़ा और देवगढ़ जिला पाणीपाग विभाग सतर्क रहा कहुई समस्त जिला मानक 12 रु 20 सेंटीमीटर मध्य वर्षार संभावना थिबा बेले 24 घंटा मध्य भारी रु अति भारी वर्षा गोटे कि 2टी स्थान में होबार संभावना थिबा कहुई 28 रु 29 तारीख समस्त जिला मानक ऑरेंज वार्निंग देछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र एपटे दक्षिण उपकूल विशेषकर गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट और मालकानगिरी जिले में प्रबल वर्षा रहिबो 7 रु 11 सेंटीमीटर मध्य वर्षार सूचना रखिछि विभाग पवन वेग 40 रु 50 किलोमीटर घंटा प्रति बहिबा सूचना दिया।